नमस्कार दोस्तों, जी के शूट के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपको स्वागत है। तो आज हमारे पास एक टेक्नीशियन लगभग यहाँ से 1500 किलोमीटर दूर से आए हुए। तो सबसे पहले अपना नाम बताइए और कहाँ से आए बताइए। मेरा नाम राहुल प्रजापति है, मैं भिलाई छत्तीसगढ़ से हूँ। तो छत्तीसगढ़ से आप यहाँ यूपी अलीगढ़ जी के शूट कैसे पहुंचे, ये बताइए। तो मैं इंस्टाग्राम के माध्यम से आया। तो इंस्टाग्राम पे आपने हमारी रील वगैरह देखी? जी सर। उसके बाद आपने हमसे बात की जी और यहाँ पर एडमिशन लिया? जी सर। तो यहाँ आने से पहले कोई आपके मन में डाउट था? हाँ सर, प्रैक्टिस वगैरह का था कि प्रैक्टिकल कैसे होगा, प्रैक्टिकल कराएंगे नहीं कराएंगे जी, या जो बोल रहे हैं वो होगा या नहीं होगा, जी चिप लेवल के नाम पे ऐसा नहीं कि हमारे साथ फ्रॉड हो जाए, जी कैसा सेंटर है भी नहीं। तो ऐसे डाउट सभी लोगों के मन में रहते हैं। तो अब जब यहाँ पर आप आ गए और आपका ट्रेनिंग यहाँ पर जो है कंप्लीट हो चुका है, तो अब बताइए, अब आपके मन में कोई डाउट है? ना सर, अभी तो कोई क्लियर है? क्लियर तो जो डाउट्स आप लेकर आए थे सारे क्लियर हो चुके हैं? जी सर। अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग कैसा रहा बताइए। ट्रेनिंग सर बहुत अच्छा रहा। तो अगर कोई आपके पास डेड सेट आता है, चाहे उसमें सीपीयू की प्रॉब्लम है, चाहे ईएमसी की प्रॉब्लम है या और किसी सेक्शन की प्रॉब्लम, तो इजीली ट्रेस आउट कर सकते हैं। जी प्रॉपर स्मेटिक की नॉलेज आपको है? जी। सीपीयू, ईएमसी, ब्लैक प्रेस, व्हाइट प्रेस, इन आईसीयू की प्रैक्टिस आपने कितनी बार की? लगभग 4 से 5 बार की। 4 से 5 बार की, मतलब सेट परफेक्टली बने आप? जी सर। और टोटल प्रैक्टिस आपको कितने दिन कराएगी यहाँ पर? 1 महीना सर। 1 महीने प्रैक्टिस कराएगी। डेली प्रैक्टिकल होता था? जी सर, डेली प्रैक्टिकल होता है। तो कोई डाउट आपके मन में नहीं है? नो सर। 100% सेटिस्फाई है? जी। अच्छा, आप वहां से यहाँ पर हमारे हॉस्टल में रहे, हॉस्टल में कैसी फैसिलिटी है? हॉस्टल जी सर एकदम नीट एंड क्लीन है, वॉशरूम है, बेड है, बाकी कूलर पंखा सब कुछ है। सब कुछ लगा हुआ है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कोई शोर शराबा नहीं, सारा कुछ ठीक है। लाइट वगैरह प्रॉपर है? जी सर। ठीक है। तो अब आप यहाँ से सेटिस्फाई हैं? आज आपका जो कंप्लीट हो रहा है, आपको सर्टिफिकेट भी हम लोग देंगे। तो जो लोग छत्तीसगढ़ से आपकी वीडियो देख रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? कि उनके मन में भी सेम डाउट रहता है कि यार हम यूपी जाएं या नहीं जाएं, कैसा सेंटर है, तो क्या कहना चाहेंगे आप उन लोगों से? यह सेंटर तो बहुत अच्छा है सर, प्रैक्टिकल लाइव प्रैक्टिकल भी होता है, लाइव डेट सेट पे भी रिपेयरिंग करके दिखाते हैं सर। मतलब जो सेट कस्टमर के या स्टूडेंट के रिपेयरिंग के लिए आते हैं, डेट सेट उन पर लाइव प्रैक्टिकल होता है यहाँ पर। वो सेट चालू होते हैं आपके सामने? जी सर। सीपीयू वगैरह के सेट लाइव आपके सामने जी सर चालू करके दिखाए गए। तो आप भी कर सकते हैं ना? जी सर। तो आप उन लोगों से क्या कहना चाहेंगे जो छत्तीसगढ़ से या कहीं अदर से हमारी वीडियो देख रहे हैं? तो वो आ सकते हैं यहाँ पर सेट? आ सकते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं है? नहीं सर। तो आप देख सकते हैं इनका कॉन्फिडेंस। देखिए, आने से पहले सबको डर लगता है, हम समझ सकते हैं कि मार्केट में बहुत सारे सेंटर कुछ गलत भी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ आप पूरे भरोसे के साथ आ सकते हैं। जीके इंस्टीट्यूट पिछले 21 सालों से इस फील्ड के अंदर जुड़ा हुआ है। हजारों टेक्नीशियन हमारे यहाँ से ट्रेनिंग लेकर आ चुके हैं और पूरे भारत से नहीं, अदर कंट्री से भी स्टूडेंट हमारे पास ट्रेनिंग के लिए आते हैं। उनका भी वीडियो हमने अपने फेसबुक और यूट्यूब पे डाला हुआ, आप जाके चेक कर सकते हैं। फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप यहाँ आइए, देखिए, समझिए और आपको अच्छा लगे तो एडमिशन लीजिए। तो आपकी शॉप है या आप जाके शॉप खोलेंगे? अभी मैं जाके शॉप खोलूंगा। ठीक है, तो आप शॉप खोलेंगे। देखिए, ये शॉप खोलेंगे तो वो डिटेल भी हम लोग आपको अगली वीडियो में बता देंगे, जिससे आप अगर छत्तीसगढ़ के आसपास से, भिलाई के आसपास इनके पास मोबाइल रिपेयर करना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं इनकी शॉप पर और अच्छा मोबाइल रिपेयर करा सकते हैं। क्योंकि सेम प्रॉब्लम रिपेयरिंग के अंदर भी है कि अच्छे टेक्नीशियन मार्केट में है नहीं, और जो है वो अच्छे से काम करते नहीं है। तो हम लोग यहाँ कोशिश करते हैं कि अच्छे टेक्नीशियन तैयार करें, जिससे मार्केट में अच्छी रिपेयरिंग हो। डेड सेट मोस्टली लोग रिपेयर नहीं कर पाते हैं, सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम लोग ठीक नहीं कर पाते हैं, ईएमसी प्रोग्रामिंग नहीं कर पाते हैं, सिर्फ वो जैक फोल्डर तक ही सीमित है। अगर आपको भी अच्छा काम सीखना है इनकी तरह, तो आप जीके इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें। अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप दिए नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर जानकारी ले सकते हैं। हर महीने की 15 तारीख से हमारा बैच स्टार्ट होता है और अभी हमारा एक स्पेशल ऑफर चल रहा है, जिसकी जानकारी आप हमें फोन करके ले सकते हैं, जो कि अब लगभग खत्म होने वाला है। सिर्फ उसमें एक ही बैच बचा हुआ है, जो कि 15 जुलाई से स्टार्ट होगा। और अधिक जानकारी पाने के लिए दिए नंबर पर कॉल करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।